एक बार की बात है, एक बहुत ही सुंदर बगीचा था। यह बगीचा इतना सुंदर था कि हर कोई इसे देखने के लिए दूर दूर से आता था। यहाँ हर रंग के फूल खिले हुए थे जो इस बगीचे को और भी आकर्षक बनाते थे। तितलियां धूप में नाचती थीं। वे फूलों के बीच उड़ती और अपनी सुंदरता से बगीचे को और भी जीवंत बना देती। मधुमक्खियां खुशी से गुनगुनाती थीं। वे फूलों से रस इकट्ठा करती और बगीचे में मिठास भर देती। फूल पूरी तरह खिले हुए थे। उनकी पंखुड़ियां इतनी कोमल और रंगीन थीं कि देखने वाले मंत्रमुग्ध हो जाते थे। वे लाल, पीले और नीले रंग के थे। इन रंगों का मेल बगीचे को एक इंद्रधनुषी दृश्य प्रदान करता था। उनकी मीठी खुशबू हवा में फैल गई। यह खुशबू इतनी मनमोहक थी कि हर कोई इसे महसूस करना चाहता था। बगीचे के बीच में एक छोटा सा फूल रहता था। यह फूल बाकी फूलों से छोटा था, लेकिन उसकी सुंदरता किसी से कम नहीं थी। यह एक छोटा सा फूल था, लेकिन इसका दिल बहुत बड़ा था। वह हमेशा दूसरों की मदद करने के लिए तैयार रहता था। छोटा फूल बगीचे से प्यार करता था। उसे बगीचे की हर चीज से लगाव था। उसे तितलियों को देखना बहुत पसंद था। तितलियों की उड़ान उसे बहुत भाती थी। उसे ताजी हवा को सूंघना बहुत पसंद था। हवा की ताजगी उसे नई ऊर्जा देती थी। छोटा फूल रोज आसमान की तरफ देखता था। उसे आसमान की विशालता बहुत आकर्षित करती थी। वह बादलों को जाते हुए देखता था। बादलों की बदलती आकृतियां उसे बहुत भाती थीं। वह पेड़ों के ऊपर ऊंची उड़ान भरने के सपने देखता था। उसे लगता था कि अगर वह उड़ सकता तो वह पूरी दुनिया देख पाता। लेकिन छोटा फूल जानता था कि वह उड़ नहीं सकता। उसकी जड़ें उसे जमीन से बांधे रखती थीं। यह जमीन से जुड़ा हुआ था। उसकी जड़ें उसे पोषण देती थीं और उसे मजबूत बनाती थीं। छोटा फूल चाहता था कि वह दुनिया घूम सके। उसे नई जगहों को देखने की बहुत इच्छा थी, लेकिन वह जानता था कि उसका घर बगीचे में है। बगीचा ही उसकी दुनिया थी। वह सुंदरता से घिरा हुआ खुश था। बगीचे की सुंदरता उसे संतोष देती थी। वह दुनिया को जाते हुए देखकर संतुष्ट था। उसे अपनी जगह से प्यार था और वह वहीं खुश था। एक दिन एक सुंदर चिड़िया बगीचे में उड़ी। पक्षी के चमकीले नीले पंख थे। इसकी एक लंबी पीली चोंच थी। यह सबसे सुंदर चिड़िया थी जिसे छोटे फूल ने कभी देखा था। पक्षी एक पेड़ से दूसरे पेड़ पर उड़ गया। इसने एक सुंदर गीत गाया। छोटा फूल मंत्रमुग्ध हो गया। उसने कभी इतना सुंदर कुछ नहीं सुना था। पक्षी ने छोटे से फूल को देखा। यह करीब से देखने के लिए नीचे उड़ गया। छोटा फूल पहले तो डर गया, लेकिन पक्षी की आंखें दयालु थीं। नमस्ते, चिड़िया ने कहा। तुम कितने सुंदर फूल हो। छोटा फूल शर्मा गया। पहले कभी किसी ने उसे सुंदर नहीं कहा था। धन्यवाद, छोटे फूल ने शर्माते हुए कहा। उसकी पंखुड़ियां हल्की हवा में हिल रही थीं, जैसे कि वह अपनी खुशी व्यक्त कर रहा हो। आपका गाना भी बहुत सुंदर है। पक्षी मुस्कुराया। उसकी चहचहाहट ने पूरे बगीचे को जीवंत कर दिया। यह छोटे से फूल के करीब आ गया। उसकी आंखों में एक चमक थी, जैसे कि वह एक नया दोस्त बनाने के लिए उत्सुक हो। मेरा नाम ब्लू है, चिड़िया ने कहा। तुम्हारा नाम क्या है? उसकी आवाज में एक मिठास थी जो सनी को बहुत पसंद आई। मेरा नाम सनी है, छोटे फूल ने कहा। उसकी आवाज में एक हल्की सी झिझक थी, लेकिन वह ब्लू की दोस्ती के लिए तैयार था और इसलिए ब्लू चिड़िया और सनी फूल दोस्त बन गए। वे एक दूसरे के साथ समय बिताने लगे और उनकी दोस्ती गहरी होती गई। वे हर दिन बातें करते और साथ में हंसते। उनकी हंसी बगीचे में गूंजती और हर कोई उनकी खुशी में शामिल हो जाता। ब्लू ने सनी को बगीचे के बाहर की दुनिया के बारे में कहानियां सुनाई। उसकी कहानियों में रोमांच और रहस्य भरे होते थे। इसमें ऊंचे पहाड़ों और जगमगाती नदियों के बारे में कहानियां बताई गई हैं। ब्लू ने उन जगहों का वर्णन किया जहां उसने उड़ान भरी थी। इसमें नीले आकाश की विशालता और नीचे के छोटे छोटे गांवों का वर्णन किया गया है। उसने सनी को बताया कि कैसे आकाश में उड़ते हुए सब कुछ छोटा लगता है। सनी ने चौड़ी आंखों से आश्चर्य से सुना। उसकी आंखों में एक चमक थी, जैसे कि वह उन जगहों को खुद देख रहा हो। उसे ब्लू के कारनामों के बारे में सुनना बहुत पसंद था। वह हर कहानी में खो जाता और अपने दोस्त के साथ उन जगहों की कल्पना करता। ऐसा लग रहा था जैसे वह अपने दोस्त के साथ उड़ रहा हो। उनकी दोस्ती ने उन्हें एक नई दुनिया की सैर कराई, जहां वे दोनों साथ साथ उड़ सकते थे। एक दिन ब्लू उदास लग रहा था। ये सनी के पास एक शाखा पर बैठ गया। उसका सिर झुक गया। क्या हुआ ब्लू? सनी ने चिंतित होकर पूछा। ब्लू ने आह भरी। मेरे जाने का समय हो गया है, उसने कहा। सर्दी आ रही है और मुझे दक्षिण की ओर उड़ान भरने की जरूरत है, जहां गर्मी हो।
सनी का दिल डूब गया। वह नहीं चाहता था कि ब्लू जाए। तुम कब वापस आओगे? सनी से पूछा। उसकी आवाज थोड़ी कांप रही थी। ब्लू ने अपनी आंखों में गर्मजोशी के साथ सनी की ओर देखा। मैं वसंत में वापस आऊंगा, उसने वादा किया था, जब फिर से फूल खिलेंगे। ब्लू अगली सुबह उड़ गया। वह अपने पंख फैलाकर आसमान की ऊंचाइयों में खो गया। सनी ने उदास होकर देखा कि उसका दोस्त आसमान में गायब हो गया। वह अकेला महसूस कर रहा था, जैसे उसके दिल का एक हिस्सा खो गया हो। ब्लू के चहकते गीत के बिना बगीचा सूना लग रहा था। फूल खिले थे, लेकिन उनकी सुंदरता में अब वह चमक नहीं थी। दिन हफ्तों में बदल गए, मौसम बदलते रहे, लेकिन सनी का दिल अभी भी ब्लू की यादों में बसा हुआ था। पेड़ों के पत्ते रंग बदलने लगे, हवा ठंडी होती गई। हर पत्ता गिरते समय ब्लू की याद दिलाता था। जल्द ही सर्दी आ गई। बगीचा बर्फ की सफेद चादर से ढक गया। सनी को ब्लू की बहुत याद आई। वह हर दिन अपने दोस्त की वापसी का इंतजार करता था। यह हर दिन अपने दोस्त के बारे में सोचता था। उसकी यादें सनी के दिल में गहराई से बसी हुई थीं। इसे ब्लू द्वारा बताई गई सभी कहानियां याद आ गईं। वे कहानियां जो उन्होंने साथ में बिताए थे, अब सनी के लिए अनमोल खजाना बन गई थीं। यह इस वादे पर कायम रहा कि ब्लू वसंत में वापस आ जाएगा। सनी ने उम्मीद नहीं छोड़ी। एक दिन बर्फ पड़ने लगी। बर्फ के टुकड़े धीरे धीरे बगीचे पर गिरते रहे। बर्फ के टुकड़े धीरे धीरे बगीचे पर गिरते रहे, जिससे चारों ओर सफेद चादर बिछ गई। सनी को दुख हुआ। वह जानता था कि ब्लू के बिना यह एक लंबी सर्दी होगी। वह जानता था कि ब्लू के बिना यह एक लंबी सर्दी होगी। लेकिन सनी ने अपने दिल में उम्मीद की एक किरण जलाई रखी कि वसंत के साथ ब्लू भी लौट आएगा। लंबी सर्दियों के दौरान सनी ने वसंत की उम्मीद पर कायम रहा। यह ब्लू के लौटने के वादे के बारे में सोचता था। यह कल्पना करता था कि ब्लू बगीचे में वापस उड़ रहा है। उसका सुंदर गीत हवा में भर रहा है। सर्दी ढलने लगी। सूरज अधिक बार झांकता था। बर्फ पिघलती थी। हवा में ताजगी और नयापन महसूस हो रहा था। वसंत ऋतु आ रही थी। एक सुबह सनी को एक परिचित गर्मी महसूस हुई। इसने अपनी पंखुड़ियां खोली और ऊपर देखा। साफ नीले आसमान में सूरज तेज चमक रहा था। वह वसंत का सुहावना दिन था, लेकिन कुछ कमी थी। सनी को ब्लू का गाना सुनाई नहीं दे रहा था। दिन ब दिन सनी ब्लू की प्रतीक्षा करता रहा। यह अपने दोस्त के परिचित सिलहूट को देखने की उम्मीद में आकाश की ओर देखता रहा, लेकिन ब्लू कहीं नहीं दिख रहा था। सनी ने उम्मीद खोनी शुरू कर दी। हो सकता है कि ब्लू अपनी दोस्ती भूल गया हो सकता है कि उसे एक नया बगीचा, एक नया दोस्त मिल गया हो। एक विशेष रूप से गर्म दोपहर में सनी ने महसूस किया कि उस पर एक छाया गिर गई है। यह ऊपर देखा। उसका दिल उसके तने में धड़क रहा था। वहां ऊपर एक शाखा पर ब्लू बैठा था। यह पहले से कहीं ज्यादा खूबसूरत लग रही थी। ब्लू! सनी रोया, बहुत खुश हुआ। ब्लू खुशी से चहक उठा और अपने दोस्त को बधाई देने के लिए नीचे झुक गया। इसने सनी को गर्मजोशी और स्नेह से देखा। मुझे वापस आकर बहुत खुशी हो रही है, ब्लू गाया। उसकी आवाज खुशी से भर गई। क्या आपको लगा कि मैं तुम्हें भूल गया हूँ? मुझे लगा कि तुम वापस नहीं आओगे, सनी ने कहा। उसकी आवाज कांप रही थी। ब्लू ने धीरे से अपने पंख से सनी को नज्ड किया। मैंने वादा किया था, है ना? ये कहा। सच्चे दोस्त हमेशा अपने वादे निभाते हैं। और इसलिए ब्लू और सनी फिर से मिल गए। उन्होंने अपने दिन पहले की तरह साथ में बातें करने और हंसने में बिताए। ब्लू ने सनी को दक्षिण में अपने कारनामों के बारे में कहानियां सुनाई। सनी ने सर्दियों के दौरान बगीचे के अपने अनुभव साझा किए। दूरी और समय के बावजूद उनकी दोस्ती और भी मजबूत हो गई थी। उन्होंने सीखा था कि सच्ची दोस्ती की कोई सीमा नहीं होती। तब से हर वसंत में ब्लू बगीचे में लौटता था और हर वसंत में सनी खुली पंखुड़ियों और खुश दिल से अपने दोस्त का स्वागत करता था। उनकी दोस्ती ऋतुओं के चक्र की तरह एक सुंदर और चिरस्थायी